क्या आपने कभी यह सोचा है कि भोजन करने के बाद हमें आलस और नींद क्यों आती है? ऐसा इसलिए क्योंकि खाना खाने के बाद हमारे शरीर में सेरोटोनिन नाम का एक रसायन रिलीज होने लगता है, जो कि इंसान के शरीर को रिलैक्स करने में मदद करता है। और दूसरा कारण ये भी है कि हमारा ब्लड सर्कुलेशन दिमाग से हटकर पेट की ओर प्रवाहित होने लगता है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।